अगर आपको लगता है कि छींक मारने से हमारी नाक की गंदगी साफ होती है तो बिल्कुल सही समझ रहे हैं, लेकिन ये छींक आती कैसे है? दरअसल नाक में जब कोई गंदगी या बाहर की चीज एंटर करती है तो नाक के सेंसिटिव पार्ट को पता चल जाता है और ये इलेक्ट्रिक सिग्नल भेजता है हमारे ब्रेन को, और फिर ब्रेन हमारी बॉडी को सिग्नल देता है कि छींकने का समय आ गया है, और इसके बाद हमारा शरीर छींकने के लिए खुद को तैयार करता है। ज्यादातर मामलों में आंखें जबरदस्ती बंद हो जाती है, जीभ मुंह के ऊपर वाले हिस्से में चली जाती है और कई मांसपेशियां छींक के समय सिकुड़ जाती हैं, और ये सब कुछ हो जाता है सेकंड्स में। आपको भी एक सही नहीं लगेगा सब्सक्राइब का बटन दबाने में।